of voters' representation which you've raised. Now, let's look at page 16. इससे पहले बता तो दें, हमें अकाउंट सारों को जोड़ो, तकसीम करो, ये करो, वो करो, रीजन क्या आप कर रही है? सिंपल सर, द रिजर्व सीट्स मस्ट नेसेसरीली ऑल द स्टूडेंट को समझाते जिस तरह उन्होंने कहा, वो ये है कि अगर प्लास्टिक्स मेरे लिए नहीं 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 ऑन अ लाइटर नोट, मतलब आसान जबान में मेरी प्रॉब्लम ये है और शायद हम क्लियर हो जाएं कि अगर इसकी कैलकुलेशन गलत हो जाए तो एक पार्टी जिसके पास 10 वोट होने चाहिए 15 चले जाएंगे, उससे बहुत फर्क पड़ सकता है। सो हम ये कह रहे हैं जिसका जो हक है उसको वो मिलना चाहिए, हम हक को फर्क समझ रहे हैं। आप अभी समझा रहे हैं, मैं सिंपल आपको ये कह रहा हूँ कि आप जो हक की जो बेसिस है ना, वो बेसिस जो है वो उसको नहीं वर्क करता है, वही आपको समझाना है, वो समझना पहले जरूरी है कि ये मुझे बता दें हक क्या मतलब है, हमें आईन देखना है। जी वही, और वो जो आपने जब बात कर दिया इसका मतलब आपने आधा फैसला कर लिया। अगर आप अपने सबमिशंस दे दें, लीव द कैलकुलेशन फॉर, बस मैं सिंपल आपको ये कह रहा हूं, सबमिशंस दे दें, कैलकुलेशन इलेक्शन कमीशन ने अगर हमें कोई प्रॉब्लम है वो नहीं, तो बात किसी ने रेज भी नहीं की। मैं सिर्फ आपको सिंपल ये बता रहा हूं कि जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज ऑन द बेसिस ऑफ जनरल सीट्स is to be worked out to ensure that all 60 seats are filled in, and the only method to do it is to exclude the independents but for what is provided in the proviso. So let me ask you, who have joined by the political party. They add their, to the tally of political parties, the rest of them have to be excluded, otherwise the seats will not be filled. So when in a situation like the present one, when there are more independents and there is confusion over the status of those independents, those votes will those seats will all be excluded, because at the end of the day it's the election commission that said that these people are independents, and it's the election commission that declared that they cannot join a political party and that SIC is not a political party. So as per your formula, once the election commission has declared all of this, all these seats now are to be excluded, and only the seats of which members are those independents that have joined a political party that you are including. I mean, wo calculations to hai nahi hamare samne. And it appears that then the formula is left in the hands of the election commission to do as they choose. Jisko independent bana de, kisi ko political party bana de, because that's what we've been hearing over the last few days. Uska jawab bhi aa jayega aapko. Ek cheez main complete karke, then I'll respond to this question. Kya independents in independents ne उस इलेक्शन कमीशन का फैसला चैलेंज किया या उन्होंने खुद एप्लीकेशन दी कि वो इंडिपेंडेंट? नो सर, इंडिपेंडेंट सामने है भी नहीं। उनका केस तो ये है दैट वी हैड जॉइंड अ पॉलिटिकल पार्टी अंडर द प्रोविजो एंड दैट पॉलिटिकल पार्टी शुड बी ट्रीटेड एंड बाय वर्चू ऑफ जॉइनिंग दैट पॉलिटिकल पार्टी। उन इंडिपेंडेंट में से कोई आया हमारे सामने? नहीं आया सर, एंड दो कॉन्सिक्वेंसेज वो आपसे मांग रहे हैं। जो दो बात हुई है, द केस एज मेड आउट एंड सेट आउट बिफोर यू, वन इज आप इसमें आए, ये जो आप हमें पेज 16 पे पैरा 22 दिखा रहे हैं। Now, if I understand, I've read your para, and of the 4 seats are reserved for women in Balochistan province, if I understand your para correctly, 2 go to BMN and 2 go to JUIP. Is that right? No, sir. No. 2 go to PMLN, 1 goes to JUI, and 1 goes to People's Party. And the reason for that is that मैं जो अभी आपके सामने जो केस सेट आउट हुआ है वो ये है कि दीज इंडिपेंडेंट्स दे क्लेम टू हैव जॉइंड अ पॉलिटिकल पार्टी एंड दे हैव रिक्वेस्टेड और आस्क्ड योर लॉर्डशिप्स टू ओवरटर्न पेशावर हाई कोर्ट्स जजमेंट बिकॉज बाय जॉइनिंग दिस पॉलिटिकल पार्टी देयर स्टेटस एज एन इंडिपेंडेंट सीजेस टू एग्जिस्ट एंड कॉन्सिक्वेंटली Sunni Ittehad Council claims that by virtue of these independents joining Sunni Ittehad Council, Sunni Ittehad Council now becomes entitled to reserve seats, and the logical consequence of that is that because they, according to them, because they are no more independents, therefore for the purposes of working out percentum share of each political party, Rule 95(2)'s proviso will kick in as opposed to the rule itself. Which is the independents should not be excluded for the purposes of working out that formula on the basis of which proportional representation is to be worked out. If you take the example of and on the basis of a hypothetical that if their case is accepted as it is, there are still 8 members who have retained independent status. Now, going by what Justice Shah has observed, that why exclude independents? Where is this coming from?
You look at, and I'm now just making a province neutral sort of example. We'll have to go into the exact numbers, which is to say that how many of these 8 belong to which province, and it will have a consequence over the seats which are allocated to each province. But let's assume that the total is 266, the general seats. And 8 members have retained independent status. Ismail, sorry, I want to raise this question because I'm not getting, I think calculation is so critical for this. And I again go back to one hypothetical example which disturbs me, which is very simple. One political party has made it with 5 votes from each province and federal capital area. So they have 1 vote each from all these 5 places. And that's places. One political party. नहीं 5 हो गए ना जी तो पंजाब की तो है 4 और 1 ठीक हो गए एक पॉलिटिकल पार्टी आई बाकी सब इंडिपेंडेंट्स हैं एक पॉलिटिकल पार्टी है उसके 5 सीटें हैं उसके पास सो आप उसको आपकी कैलकुलेशन के मुताबिक 70 इसको मिल जाएंगे यही है ना सो दैट डिस्टर्ब्स मी के 5 उसके पास वोट हैं सारे असेंबली में और आप उसके पास 75 हो जाएंगे वैसे अगर आप परसेंटम कैलकुलेट करें तो उसको 4-5 और मिलेंगे तो 10 हो जाएंगे नो ये बात समझ नो नो व्हेन यू लुक एट रूल 94 यू आर डिसरेगार्डिंग रूल 95 टू नो नो मैं 290 में जाएं मैं तो 51 से ड्रॉ कर रहा हूं नो नो आई एम जस्ट सेइंग हाउ डज दिस अपीयर टू यू दैट दिस पॉलिटिकल पार्टी विल गेट 70 वोट्स हु हैज सिक्योर्ड 4 वोट्स इन द असेंबली दिस टेल्स मी इज दैट द पीपल ऑफ द कंट्री हैव रिजेक्टेड political parties they now have returned independent candidates and they what they want now is that these reserve seats which are actually to be filled in through political parties do something about it mujhe baat bataye through constitutional amendment should you want to bring it ek baar bataye ki abhi jo kyunki paragraph mein likha hua hai jis aapne examples mein diya hai ki reserve seats for allocated to a province then the general seats allocated to that province which political party wins how many seats out of that and then you have the independents so if any independents joined a political party in terms of the proviso then you have to see which of those independents were from province A which were from province B necessarily yes so yes. therefore just to have clarity for myself suppose Islamabad capital territory which has 3 seats returns 3 independents right And let's suppose those 3 independents join within the 3-day period, join political party X. Then, for purposes of calculation, notwithstanding that ostensibly in terms of the proviso they have joined political party X, when you are calculating the ratios for the reserve seats, actually these 3 tend to these 3 candidates would not come. Yeah. Yes. I just want वो जो आपने क्वेश्चन किया था ना क्लैरिटी और जी वो ऐसी बिल्कुल ऐसी बिल्कुल ऐसी इफ आई नाउ खत्म हो गई है और नो नो सर अभी तो मेरे ख्याल में अगर अगर आप आई नीड टू 96 अगर पढ़ ले आर्टिकल 59 उसमें जरा क्लियर हो जाएगा आर्टिकल 59 इज अबाउट सेनेट इलेक्शन जी उसमें मेंबर्स ऑफ द असेंबली का जिक्र है जी उसमें ये नहीं लिखा है members of the political party secured general seat aap zara padh le dono mein aapko difference nazar aayega ji which clause of the not is referring to 59 which clause Jani, general sir may I request one speaking for myself may I request that since we don't have it with you and 2018 you know and maybe tomorrow you can bring it and maybe you know we because this is now we are just stuck here and you walk us through 2018 and you match it with the paragraph and with the rules and you tell us look this confirms my understanding of the rules this is how it's applied so we'll have an undisputed historical record before us and then if we have questions because here I think we just seem to people be... we can do 2 things I'll bring the 2018 and pehle hame karne kal ek without it uske dono model I'll bring naye wale ka bhi le aaiye na jo abhi latest I'll bring 2018 kyunki aapki sari submissions are linked to this ji to aap kal fir mere khayal mein kal isko kar this particular submission is including and without excluding ha 59 part with one aap kitna waqt aur lenge आप कितना वक्त लेंगे सर मैं मेरा ख्याल है गोइंग बाय दिस पेस आई थिंक आई माइट टेक अनदर आवर अच्छा एक चीज जो मुझे बड़ी जिसकी तशवीश है और जो किसी ने भी जिक्र नहीं किया है अभी तक
और मुझे उम्मीद थी आप करते मगर अभी तक शायद पहुंचा नहीं हूं, बट मैं शायद आप करें शायद ना करें। देखिए सुप्रीम कोर्ट का एक काम है, हुकूमत का एक काम है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हकीर इदारा नहीं है, ना मातहत इदारा है आपके ना सुप्रीम कोर्ट के, ये कोई बात ही नहीं कर रहा है। हमारा आईन जो पाकिस्तान जिन्होंने बनाया है उसमें 12 हिस्से हैं, उसमें एक हिस्सा इलेक्शंस के मुतालिक है जो वो दो चैप्टर्स पे मुश्तमिल है। ये सारी जिम्मेदारी, ये सारा काम करना इलेक्शन कमीशन का है। अब इलेक्शन कमीशन कभी एक चीज करे कभी दूसरी चीज करे, ये तो दिखाना होगा कि इसने ये गैर आईनी चीज की है, तब मैं अपने इख्तियार इस्तेमाल करूंगा उसके खिलाफ। मैं समझता हूं इलेक्शन ऐसे होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन को कहिए आपका काम नहीं, आप अपना काम करें, हमें अपना काम करने दीजिए। अगर आप समझते हैं हमने कोई गैर आईनी चीज की है, गैर कानूनी चीज की है, आप बिल्कुल मुदाखलत करें। अगर ये जो हम ग्रेटर प्रिंसिपल्स की जो बात करने लगे, तो सबसे अहम प्रिंसिपल तो ये हर शख्स को अपना या हर इदारे को अपना काम करना चाहिए। अब उन्होंने, ये उनका काम है, ये किसी को इस पर स्ट्रेस नहीं कर रहा है कि ये उनका काम है। लेकिन हम इतनी बारीकियों में हम चले जाते हैं, जैसे मैं पहले रिकॉर्ड बन गए इलेक्शन कमीशन के। इलेक्शन कमीशन एक खुद मुख्तार इदारा है, आईनी इदारा है, और इसकी अहमियत समझते ही नहीं कोई इस इदारे की। अगर इलेक्शन में लोअर लेवल पे धांधली हुई, जब तक हमारे पास कोई तरीके से केस नहीं आएगा, हम उनके बैठ करके नजरसानी नहीं करने लगे। तो हर इलेक्शन पाकिस्तान में यही होता है, हर कोई उसको, जो भी इलेक्शन होता है आज तक किसी ने नहीं कहा ये बड़ा सही इलेक्शन हुआ है। वो जब जो जीतने वाला वो समझता है सही है, जो हारने वाला कहता है जी बिल्कुल गलत है। तो क्योंकि हम इदारों की तो कदर ही नहीं करते हैं बस, तो हम और कौन अपॉइंट करता है इनको, इनका तो जजेस का तो आप कह सकते हैं जुडिशियल कमीशन का काम है। ये तो दोनों सियासी पार्टी जो एक ऑपोजिशन में होता है एक गवर्नमेंट में होता है वो बैठ के करते हैं, इनको चुनते हैं। तो ये जरा अगर हम इतनी वो देख रहे हैं ना होलिस्टिक चीज, तो फिर ये भी देखिए कि इलेक्शन कमीशन क्या चीज है। हम बेशक मेरा हो सकता है मैं बहुत सारी चीजों में उससे इख्तलाफ करूं, मगर मैं उसी वक्त इंटरफेयर करूंगा जब मैं समझूंगा कि अब वो आईन या कानून से हट चुके हैं। बस ये, इसको अगर आप जरा, कोई किसी ने मुझसे ये बात आज तक इस केस में तो नहीं की है, और ना इलेक्शन कमीशन में, हर चीज हम आ जाती पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में, भाई इलेक्शन कमीशन ने गैर आईनी की है बिल्कुल हम उसको उड़ा देंगे। तो ये जरा आप नजर रख, अगर इस पे भी अगर आप कमेंट करना चाहें या नहीं अभी ना करें, अगर क्योंकि ये जो आप हमें कैलकुलेशन देंगे, दिस विल बी द कैलकुलेशन ऑफ कमिंग फ्रॉम द गवर्नमेंट, दिस इज नॉट फ्रॉम द गवर्नमेंट 27 है सर। आप नहीं, हाउ कैन यू सब्स्टिट्यूट द पार्टी को देना चाहिए, यू सी इट हैज टू बी द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। नहीं वो होना चाहिए, मैं तो 27 ए में हूं ना, तो मैं दोबारा आपको कह रहा हूं नहीं पूछना, नहीं आप वो आप बना ही नहीं सकते, ये आपका काम नहीं सर। बैठे ये जो जो आप जो ये हमारे लिए ऐसा, मेरी बात को आगे लेके चल रहे हैं आप, ये आप नहीं कर सकते। कल इलेक्शन कमीशन बोलेगा जी जी इनने लिस्ट बनाई है ये गलत है। तो ये पहले तो सर मैंने कोई लिस्ट अभी बनाई नहीं है जी, मैं तो सिर्फ आपको ये दिखा रहा हूँ कि फॉर द पर्पस ऑफ अचीविंग द ऑब्जेक्टिव ऑफ क्लॉज 6 जी, आपको इंडिपेंडेंट्स को एक्सक्लूड करना ही पड़ता। आप सबमिशंस दे सकते हैं, आप लिस्टें, आप वो चीज नहीं कर सकते नहीं, जो कि 2024 का जो एक्चुअल हुआ है मैंने वो दिखाया, ईसीपी ने किया है रिकॉर्ड आपके सामने। नहीं आप उनसे बनवा तो सकते हैं ईसीपी के बैठे में, आसान कर लेना सिकंदर साहब इधर बैठे हैं, ये चीज आप इनसे बनवा लें, आ जाएगी बनवा लें। अजीजा आपको कोई इतराज नहीं है, फिर ऐसा करते हैं मेरे ख्याल में आप इख्तिताम करते हैं, शायद फिर कल मुश्किल हो फिर परसों करने, क्योंकि ये कर सकते हैं आप ये कल तक ये सारी, मुझे नहीं पता ही क्या एक्सरसाइज है, बहरहाल अब करें। मैं भी कर लेते हैं, मैं ऑलरेडी हो चुका हूं ना, मैं एक एग्जांपल रियल दे देता हूं। नहीं ये जो मांग रहे हैं या आप एक्सक्लूडिंग एंड विदाउट एक्सक्लूजन वो कल तक कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं ये बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट। मेरी कैलकुलेशन तो 2018 में, आपको जुबानी पता है, फिंगर टैपिंग इज पार्ट ऑफ रिकॉर्ड, सो वो जस्ट शो। जैसा चीफ साहब कह रहे हैं आप इतना जबरदस्त इदारा है, तो आपको तो मतलब है।
अटर्नी जनरल आर्टिकल 51 जो आप कब तक कर सकते हैं, ये तैयार है आपके पास? Requesting you to do a calculation on actual thing without excluding the independents and not excluding the independents. Just want to see the what's the result. My Lord, may I refer my Lord to page 23 just to check? I think this actual here. 23 off of my CM. अटॉर्नी जनरल स्पीकिंग फॉर माय सेल्फ, आर्टिकल 51 जो है और डी, इसका सारा प्रेमिस या बेसिस एग्जिस्टेंस ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी. बट इफ द इलेक्शन कमीशन ऑन द बेसिस ऑफ मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ सम जजमेंट इलिमिनेट्स अ पॉलिटिकल पार्टी, दैट इज अ क्वेश्चन दैट नीड्स टू बी एड्रेस्ड. द कैलकुलेशन कम्स लेटर, बट द फंडामेंटल क्वेश्चन इन दिस एंटायर केस इज the act of the election commission of eliminating a major political party. That's the question. My Lord, I'll respond to this. I've briefly looked at it, but maybe agar dekh le mujhe abhi. But that's not what the bench is asking for. Jo aap rely kar rahe hain, that's not it. Wo keh rahe hain ki aap dein formula with the independence and apply the formula without the independence. Just want to see the difference. So that we can see the difference. Seat se khali ho jayengi. Toh aap ek paper par kar dein. House mein seat ho nahi, ho nahi sakta. Oh, ek principle hai na, seat hai house mein. No, it's not the same thing. It's not the same. It's different. That's more important. They're talking about two different things. एक चीज के लिए बात कर दूंगा कि अगर आप वो जो शामिल एक लेंस से देख लें कि ये मैं दोनों बताऊं वो जो शामिल नहीं हुए पार्टी पर्पस ऑफ पैराग्राफ के अलावा इफ यू यील्ड टू मिस्टर सिकंदर मोहम्मद ही हैज टू डू इट सो लेट हिम अंडरस्टैंड दैट पार्ट ही विल डू आई विल हैव यू अंडरस्टूड दिस व्हाट हैप्पी फॉर हिम टू डू इट सर नो नो हैव यू अंडरस्टूड व्हाट इज रिक्वायर्ड टू बी टेक स्किन हैव यू अंडरस्टूड व्हाट ही व्हाट इज रिक्वायर्ड टू बी डन आई एम नॉट वेरी क्लियर मैं एग्जैक्टली इसीलिए सर कैन आई जस्ट टेक वन सेकंड I one can you use the mic the bench would like to see one actual real calculation of allocation how as applied denomination as the whole house yeah the other is minus and the other one is to no my lord is saying 2018 which is the angle record here which is historical data under this regime so an actual the only actual 2018 I'm just trying to understand my lord 2018 का एक्चुअल एग्जांपल जी एग्जांपल नहीं डेटा नहीं उस डेटा के ऊपर दो चीजें बना दे ना 2018 के डेटा पे एक्सक्लूडिंग द वोट्स विद द वोट्स कैसे कैलकुलेट हुआ 24 अच्छा साहब वो चैलेंज आई अंडरस्टूड तो ये करंट सिनेरियो नहीं बनाएंगे अभी करंट का ये है सर पेज 23 पे देखिए आप करंट में भी बना दें 2018 में भी बना दें सो दैट वी कैन सी जो है वो तो है जो नहीं वो बना दें आप ये भी प्लीज कंफर्म कर दें कि यही फॉर्मूला जैसे इन्होंने कहा 2002 से यूज हो रहा है कि नहीं क्योंकि फॉर मी दिस डिफिकल्टी है द लॉ प्रीवियसली वाज डिफरेंट एंड डिडंट स्पीक डिडंट हैव द इक्विवेलेंट ऑफ रूल 94 एंड नाउ द लॉ इज डिफरेंट सो हेंस आई वांट टू अंडरस्टैंड हाउ यू एडजस्टेड द लॉ इनटू इट आई हैव अंडरस्टूड योर पॉइंट बट प्लीज अलाउ मी टू आस्क हिम Yes. The Attorney General is not. ठीक है. आपको आपको जो पिछले रूल्स थे 2017 के एक्ट से पहले जो इसकी पेरिमेटेरिया प्रोविजंस हैं 94, 95 की वो भी आपको कुछ नहीं था. पहले वो नहीं था. अब है. तो कैसे एडजस्ट किया आपने? तो वो प्रोविजंस देख लेंगे तो उससे भी रिजॉल्व. देखिए एजी साहब आपने अटॉर्नी जनरल साहब आपने ये 96 पढ़ के कल इसमें बताना है डिफरेंस आपको 96 या 96 आर्टिकल 96 आर्टिकल 96 तो देख ले इसमें सेनेट और इसकी क्या डिफरेंस दोनों में प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है
लेकिन सेनेट का जो है वो आप 59 की आप बात करें, वो सिंगल ट्रांसफरेबल आर्टिकल 59 आर्टिकल 90 से कल ही बेशक बता दें, लेकिन आप पांच पढ़ लें जरूर। जी ठीक है, चलें 56।